नेपाल में मूसलाधार बारिश होने से बिहार में भयावह स्थिति हो चुकी है। मूसलाधार बारिश के कारण वाल्मीकिनगर लोकसभा की जनता बेहाल है। प्रशासन के तमाम दावों के बावजूद क्षेत्र में बाढ़ के हालात बने हुए हैं। वाल्मीकिनगर बराज से अब तक 3,70,000 क्यूसेक से ज़्यादा पानी डिस्चार्ज किया जा चुका है। अभी तक बराज के 36 फाटक को खोला जा चुका है, जिसके कारण नदियों में भारी उफान है और निचले इलाकों में पानी भरने की खबरें आ रही हैं। कई जगह पर अप्रोच पथ और बांध टूटने की लगातार खबरें आ रही हैं। भारी बारिश की वजह से वाल्मीकिनगर टाइगर रिजर्व में भी पानी भर चुका है, जिससे जानवरों के जीवन पर संकट आ गया है। पानी भरने से जंगल के जानवर बिहार और यूपी की सीमा पर रेलवे ट्रैक के ऊपर चढ़ गए हैं। प्रशासन के द्वारा लगातार राहत और बचाव कार्य का दावा किया जा रहा है, लेकिन इस मूसलाधार बारिश में वाल्मीकिनगर के बगहा, रामनगर, भैरोज व निचले इलाकों की सारी नदियां उफान पर है, जिससे लगातार बगहा और निचले इलाकों में कटाव का खतरा बना हुआ है। कई गांवों का संपर्क टूट गया है, जिसके कारण लोग गांव को खाली कर ऊंचे स्थान पर जाने को मजबूर हो चुके हैं। बाढ़ से लोगों का जनजीवन काफ़ी प्रभावित हुआ है। किसानों के फसलों की बर्बादी हो चुकी है, जिससे किसान घुटनों पर आ चुके हैं। इस बाढ़ से लोगों के जीवन के साथ साथ आजीविका की समस्या भी उत्पन्न हो चुकी है। चारों तरफ हाहाकार मचा हुआ है और जिला प्रशासन के दावे खोखले नजर आ रहे हैं। आंखें न्यूज़ 24 के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।